वेलकम बैक। तो अब तक हम लोग हेनरीज लॉस, हेनरी का लॉ भी डिटेल में डिस्कशन कर लिए हैं। अब हम लोग बिल्कुल नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे इस चैप्टर का, एंड दैट इज वेपर प्रेशर। क्या नाम है उसका? उसका नाम है वेपर प्रेशर। नाउ प्रेशर वी ऑल नो, when particles of gas they are colliding with the wall of the container, they exert some pressure, and that pressure is, that force is divided by area is known as pressure. So gas exert pressure upon the wall of the container. So vapors will also exert some pressure upon the wall of the container, and that pressure will be known as vapor pressure. बट इतना सिंपल डेफिनेशन नहीं है वेपर प्रेशर का, ठीक है, थोड़ा उसमें टेक्निकलिटीज है। तो पहले हम लोग समझेंगे कि क्या है वेपर प्रेशर, उसके बाद उसका डेफिनेशन लिखेंगे। लेट्स से आपने एक ग्लास लिया और now we know liquid evaporates at all temperature. Lower temperature rate of evaporation is low, higher temperature rate of evaporation is high. So with time evaporation will start and we'll have some molecules of liquid coming into vapor phase, and slowly evaporate करेगा। After some time, this entire liquid, some time का मतलब ये है के बाद, ठीक है, कुछ घंटे के बाद नहीं। तो after some time, this liquid will evaporate completely. But let's say हम इस कंटेनर को बंद कर देते। Now what will happen? ये particles बाहर नहीं जा पाएगा, तो liquid completely evaporate नहीं करेगा। Evaporation vapor increase करता रहेगा, it will keep on increasing. But हम लोग को पता है it will not keep on increasing infinitely. हमेशा increase नहीं करता रहेगा। एक point के बाद this vapor concentration will become constant. क्यों constant हो जाएगा? Because at that point saturation will reach. देखो evaporation हो रहा है, but धीरे धीरे क्या होगा? Condensation भी होगा, vapor नीचे पर जाएगा, बट साथ साथ नीचे भी आना स्टार्ट करेंगे। आफ्टर सम पॉइंट द रेट ऑफ एवापोरेशन विल बी इक्वल टू रेट ऑफ कंडेंसेशन। उस समय हम लोग बोलेंगे वेपर हैज बीन कंप्लीटली सैचुरेटेड। So this pressure exerted by a saturated vapor, saturation का point समझ में आया ना? Chemical equilibrium में भी ये वाला point discuss किया है कि एक point के बाद saturation आ जाएगा। This pressure exerted by saturated vapor of the liquid at given temperature of
प्योर लिक्विड होगा, ठीक है, याद रखिएगा लिक्विड में कोई इंप्योरिटी नहीं होनी चाहिए। एट अ गिवन टेंपरेचर इज कॉल्ड वेपर प्रेशर ऑफ दैट लिक्विड एट दैट टेंपरेचर। बताएंगे बार बार टेंपरेचर को क्यों बुलाया जाता है, रीजन समझ में आएगा, ठीक है। अब समझो ये अपने पास दो कंटेनर, एक कंटेनर है 30 डिग्री सेल्सियस में और एक कंटेनर है 60 डिग्री सेल्सियस में। यू नो the higher temperature container will have more amount of क्या वेपर, यहां पे वेपर का कंसंट्रेशन ज्यादा होगा और यहां वेपर का कंसंट्रेशन कम होगा। अब आप बोलोगे ऐसा क्यों, देखो फिर से आ गया केमिकल इक्विलिब्रियम, H2O लिक्विड इक्विलिब्रियम विद H2O गैस। What process is this? Exothermic or endothermic? Process is endothermic. Now, endothermic equilibrium are favored at higher temperature in forward direction. So, higher temperature में ये forward direction में shift करेगा. That's why this vapor will be more. Implies that vapor pressure of liquid increases with increasing temperature. तो लिखेंगे vapor pressure of liquid increases with increasing temperature. समझ में आया, हायर टेम्परेचर में वेपर प्रेशर ज्यादा करेगा, लोअर में कम करेगा, ठीक है। नेक्स्ट लेट्स से अपने पास एक ग्लास ये रहा, इस बार ग्लास का डायग्राम ड्रॉइंग था, ये एक और कंटेनर रहा, कंटेनर क्या पानी का ग्लास, इसमें मैंने पानी आधा फिल किया, इसमें मैंने पानी 25% फिल किया और दोनों को मैंने बंद कर दिया, ठीक है, ढक्कन लगा के मैंने बंद कर दिया। मेरा क्वेश्चन है वेपर प्रेशर किसमें ज्यादा होगा, which will have more amount of vapor pressure या more value of vapor pressure? The answer is both of the container will have equal vapor pressure. देखो यहां amount ज्यादा कम से कुछ नहीं होता है, vapor pressure is independent of size of the container. Vapor pressure is independent of size of the container. Clear है ये? Because यहाँ पे amount volume of vapor ज़्यादा है, तो amount of vapor भी तो ज़्यादा है ना? Pressure due to vapor क्या होगा? Moles of vapor into R into T by divided by क्या? Volume of vapor. वॉल्यूम ऑफ वेपर। तो आपको याद रखना है वेपर प्रेशर इज इंडिपेंडेंट ऑफ साइज ऑफ कंटेनर और शेप ऑफ कंटेनर। वेपर प्रेशर इज इंडिपेंडेंट ऑफ साइज और शेप ऑफ कंटेनर। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि आप पानी सफिशियंट अमाउंट में ऐड कीजिए सच दैट सैचुरेशन रीच हो जाए। देखो अब आप एक बाल्टी ले लेंगे, उसमें एक चम्मच पानी ऐड कर देंगे,
और बोलेंगे कि विवे प्रेशर बराबर होगा, नहीं होगा। क्यों? बिकॉज वहां पे पानी आपने कम ऐड किया है, सैचुरेशन रीच नहीं किया है। जब नीचे थोड़ा सा पानी बचना चाहिए तब जाके सैचुरेशन रीच करेगा, और अदरवाइज कंप्लीटली ड्राई ऑफ कर जाएगा। क्लियर है ये? ये हमेशा याद रखिएगा। नेक्स्ट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज बता रहे, ये जॉइंट में आएगा। ये कंटेनर है, कंटेनर के अंदर पिस्टन है, यहां पे इतना लिक्विड लिया गया है तो ऊपर क्या आ जाएगा? ऊपर वेपर आ जाएगा। अब समझो बात से, आपको बोलेगा पिस्टन को प्रेस किए, पिस्टन इज प्रेस सच दैट वॉल्यूम ऑफ दिस एरिया, ये जो वॉल्यूम है ये हाफ हो गया, तो वेपर प्रेशर क्या होगा? पिस्टन को नीचे पुश किया, बोला वेपर प्रेशर विल इंक्रीज। देखो मतलब ये कंटेनर यही है, ये वाटर का लेवल रहेगा, पिस्टन को यहां ले आया, बोला वेपर प्रेशर क्या होगा? अभी बता, शेप एंड साइज ऑफ कंटेनर से वेपर प्रेशर का वैल्यू। देखो होगा क्या, जब इसको आप नीचे लेकर आएंगे ना, तो कंडेंसेशन, कुछ जो एक्स्ट्रा वेपर होगा ना वो कंडेंस कर जाएगा, एंड अल्टीमेटली वेपर प्रेशर का जो वैल्यू होता है ना वहां दोबारा से वो रीच कर जाएगा। व्हेन वॉल्यूम इज रिड्यूस्ड टू हाफ, वेपर प्रेशर विल नॉट डबल, वेपर प्रेशर डबल नहीं होगा। व्हेन वॉल्यूम को आप डबल कर देंगे तो वेपर प्रेशर हाफ नहीं होता है। P1 V1 इक्वल टू P2 V2 वेपर प्रेशर के लिए अप्लाई नहीं होता है। तो अब मैं आपको क्या बोल रहा हूं, बॉयल्स लॉ डू नॉट अप्लाई टू वेपर प्रेशर, दैट इज P1 V1 नॉट इक्वल टू P2 V2। सेकंड, अब आप पूछेंगे चार्ल्स लॉ अप्लाई होगा? चार्ल्स लॉ भी नहीं होगा। देखो क्यों नहीं होगा बताते हैं। आप सोचोगे कि सर अभी तो बोले थे अपॉन इंक्रीजिंग टेम्परेचर वेपर प्रेशर विल इंक्रीज। देखो इंक्रीज बोले है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं बोले है। चार्ल्स लॉ तो ने ये कह दिया था ना कि वॉल्यूम इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या, टेम्परेचर और एब्सोल्यूट टेम्परेचर। तो यहाँ पे वो भी नहीं लगना है, ठीक है। आइडियल गैस लॉ भी वेपर प्रेशर के लिए नहीं लगाते। क्लियर है ये? ये ध्यान रखिएगा, पर्टिकुलरली बॉयल्स लॉ के बारे में आपसे पूछेगा। तो ये क्लियर हुआ वेपर के बारे में, ठीक है, इसका हम लोगों को ध्यान रखना है। एक बात है, अब लिक्विड का अलग अलग, लिक्विड का अलग अलग वेपर प्रेशर होगा। फॉर एग्जाम्पल आपको बोलेगा वेपर प्रेशर ऑफ वाटर, वेपर प्रेशर ऑफ पेट्रोल कौन ज्यादा होगा? तो जरा सोचिए, विच लिक्विड हैव मोर टेंडेंसी टू एवापोरेट, वॉटर और पेट्रोल? आंसर इज पेट्रोल, पेट्रोल इज मोर वोलाटाइल। तो द लिक्विड विच हैव मोर टेंडेंसी फॉर एवापोरेशन या द लिक्विड which is more volatile will have higher vapor pressure. तो this होगा more volatile exert higher
समझ में आया? द लिक्विड विच इज मोर वोलेटाइल विल एक्सर्ट ग्रेटर वेपर प्रेशर. ठीक है, अब देखो वेपर प्रेशर जो होगा उसको लिखा कैसे जाता है? वेपर प्रेशर ऑफ वाटर को लिखा जाएगा पेट्रोल का लिखा जाएगा पी नॉट पेट्रोल. मिथेनॉल का लिखा जाएगा पी नॉट सी एच थ्री ओ एच. नाउ व्हाट इज पी नॉट? दिस इंप्लाइज या ये क्या बताता है? ये प्योर लिक्विड का सिंबल है. प्योर लिक्विड 100% लिक्विड है और मतलब कोई इंप्योरिटी वगैरह ऐड नहीं हुआ है, मिक्सचर नहीं है. क्लियर है ये? वेपर प्रेशर ऑफ वाटर के लिए एक और टर्म यूज किया जाता है. क्या यूज किया जाता है? एक्वस टेंशन यूज किया जाता है. एक्वस टेंशन यूज किया जाता है. अब आपसे पूछेगा वेपर प्रेशर का यूनिट क्या होता है? ये क्वेश्चन आना नहीं चाहिए बट बोर्ड का भरोसा नहीं होता. ठीक है, तो वेपर प्रेशर क्या है? प्रेशर है तो इसका यूनिट क्या होगा? जो प्रेशर का होगा, प्रेशर का एसआई यूनिट मालूम है पास्कल. बट यहां पे वेपर प्रेशर ऑफ लिक्विड जो होता है ना वैल्यू उसका लो रहता है तो जनरली पास्कल की तरह नहीं लिखा रहेगा, मोस्टली आपको मिलीमीटर ऑफ एचजी की तरह लिखा रहेगा या एटीएम की तरह लिखा रहेगा. समझ में आया? मोस्टली आपको मिलीमीटर ऑफ एचजी लिखा रहता है. क्लियर है ये? सो दिस वॉज ऑल अबाउट वेपर प्रेशर ऑफ प्योर लिक्विड.